नमस्कार दोस्तों, आज हम खांसी के बारे में बात करूंगा। खांसी यानी कफ या बलगम बनना। बात करेंगे। खांसी दो प्रकार के होते हैं और उनके कई सिम्टम होते हैं। आपको खांसी अगर लंबे समय से है, अगर आप खांसी ठीक करना चाहते हैं, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। किस तरह से खांसी को ठीक कर सकते हैं, खांसी का ट्रीटमेंट क्या है और खांसी के कौन कौन से ब्लड टेस्ट करा सकते हैं। अगर आपको कफ या बलगम नहीं है तो भी इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि आपके आसपास, आपके परिवार, आपके रिश्तेदार में कोई न कोई इस समस्या से ज़रूर जूझ रहे होंगे। तो उनको कैसे ठीक करेंगे। कफ दो प्रकार के होते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि ड्राई कफ अधिकांश लोग को होता है। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ के ट्रीटमेंट क्या है, उसके सिम्टम क्या है, उसकी दवा क्या है, इन सब के बारे में बात करूंगा। पहले जानेंगे सिम्टम क्या है, यानी लक्षण क्या है। अगर किसी को कफ यानी खांसी 20 दिन से अधिक हो गया हो, तो ठीक नहीं हो रहा है, तो नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर दिखाएं। चेस्ट का एक्सरे कराएं, बलगम का टेस्ट कराएं, साथ में कुछ ब्लड का टेस्ट ज़रूर कराएं। आपके फेफड़ों के अंदर इन्फेक्शन तो नहीं है। अगर आपके 20 दिन से पहले इन्फेक्शन, पहले लक्षण के बारे में बात करेंगे। गले में दर्द होना, खांसते समय सीना में दर्द होना। कुछ ऐसे भी मरीज होते हैं जो दिन में ठीक रहते हैं, रात में दर्द होता है सीना में एवं खांसी होता है, साथ साथ बलगम निकलता है। कुछ ऐसे मरीज होता है जो लंबे समय तक खांसी होता है। सांस लेने में दिक्कत होना एवं सांस लेने में दम फूलना। जिनको बार बार सर्दी खांसी की समस्या होना, उनको ऑक्सीजन के लेवल कम होना। अब कारण की बात करेंगे। उनको वायरल इन्फेक्शन या बैक्टीरिया इन्फेक्शन होना, जिसमें दो प्रकार के इन्फेक्शन होता है, जो सर्दी, कफ, बलगम आना। अब बात करेंगे इसके ट्रीटमेंट के बारे में। पहला मेडिसिन ड्रोसेरा 30 पोटेंसी में। इन दवाओं का उपयोग उन पेशेंटों में ज़्यादा कारगर होता है जिनको रात को ज़्यादा खांसी होता है, उनको नींद आने में दिक्कत होता है, सूखी खांसी होना। ऐसे लक्षण हो तो ड्रोसेरा 30 पोटेंसी में ज़रूर दे। इसकी डोज के बारे में बात करेंगे। 4 बूंद सुबह में, 4 बूंद दोपहर में, 4 बूंद रात में। दूसरा मेडिसिन ब्रानिया अल्बा 30 पोटेंसी में। उन दवाओं का उपयोग उन पेशेंटों को ज़्यादा उपयोग होता है जिनको सूखी खांसी होना, दिन से अधिक रात में ज़्यादा खांसी होना। खांसी हो तो लगातार होते ही रहता है। उनको सिर में दर्द होना। इनकी डोज 4 बूंद सुबह में, 4 बूंद दोपहर में, 4 बूंद रात में। अब हम तीसरा मेडिसिन के बारे में बात करेंगे। एंटिमटाट। ये बहुत अच्छा मेडिसिन होता है। ये उन पेशेंटों को ज़्यादा कारगर होता है जो राइट साइड में चेस्ट में पेन होता है, जब रातों में सूखा खांसी होना एवं दिन में खांसी भी होना। ऐसी लक्षण मिले तो इसका उपयोग ज़रूर करें। अब हम लास्ट मेडिसिन, चौथी मेडिसिन के बारे में बात करेंगे। एकोनाइट 30 पोटेंसी। ये उस पेशेंट को लक्षण मिलता है, ये ठंड के मौसम में, ठंड के कारण सर्दी खांसी एवं बलगम की समस्या हो, या ठंडा के कारण उसको कफ बनना, नाक से बलगम निकलना, सूखी खांसी होना, ये सिम्टम मिलता हो तो 4 बूंद सुबह में, 4 बूंद दोपहर में, 4 बूंद रात में। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो उसको 1-1 घंटे पर अनुसार, 1-1 घंटे के अंतराल पर दवा दे सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।